एठी आमर चली दशहरा माने रेडी होउछंती महारानी आमर दशहरा हाथ पचा पची चुट्टी कलर कर देखु चुट्टी सफा हम यहाँ पूरा कलर बोलाई सफा हम बढ़िया लगुच रे आ ये देखो मोर से कर देखो निजर भल कला मोर देखो गांद्रु मांद्रु सांद्रु कर चली ठाकुर पूजा गरम हेले भल हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग जय जगन्नाथ वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग तो आम सकाल सकाल सब दुकान काम छिड़ी जाइए आज अच्छी मंगलवार पवित्र पवित्र कौन दुर्गा पूजा पवित्र दुर्गा पूजा तो आज को मैंने काली भी को मैंने किंतु आमर ये पुरी रे अधे काली अधे आज कर तो आज आम दुकान पूजा पूजी सब हम धुआ धुई गाड़ी फाड़ी सब पूजा पूजी हम तेणुक आमर फास्ट जेहेतु आज पड़ुची तो आम आज पाली दौचु तो देखु आम पूरा दुर्गा गेटअप नहीं कि त्रिशूल ना कि मुकुट ना कि एमती केते जिनस ना किंतु आम एमती भी दुर्गा भाया देखा जाऊँ मु भावुची तो आउ जने दुर्गा रूप नब बोली सेठी पूरा रेडी होची पाउनी गोटी सी किछि पाउनी तो देखंतु माने आम मानकर गेटअप केमती लागुची तो पूरा दुर्गा दुर्गा भले लागुनी हां दुर्गा लागुची मन भी केमती कोन पूजा करचंती केमती कोन बुलाबुली करचंती आमे तो वर्षा पुरी रे पूरा माने 2टा रात वर्षा चली जे आसिक हो गला 10टा तो कुआडे बुलिवा प्रोग्राम होची कि नहीं ठीक नहीं तो आज टी गेटअप रे किंतु मोर बहुत इच्छा अच्छी गोटे दुर्गा भेष हबारे त्रिशूल माने जो कौन से त्रिशूल धरिके किंतु त्रिशूल नाही आउ जने दुर्गा भेष हो बोली माने रेडी होची देखी दुर्गांकर चुट्टी पूरा मस्त होइकी अछि आउ दुर्गा ए सुनु नाली टिपा लगा भल लागिवो बड़टे एटा मानु माने कोन बोले एटा छोटो होई जाउची देख ए जम्मा जणा पड़ते पुणे खइरिया कलर लगैछु अरे शुणु खइरिया कलरटा तू लगे से भल लगुनि नाली कलरटा एटा पसुना भीतर टिके देखी आमर दुर्गा बेश हवाई रेडी होचंती तमे मोर बड़ पेंटा लगा नाई तो ये देखो सासू माँ आमर आहरी थे मैंने दुकान को जीव इटिल तो तेणुक से पुणी पछरे पुणी कर
आज पवित्र माने दुर्गा पूजा रे आज जो सोमनाथ व्रत जो मैंने करते स्त्री लोक मैंने प्रायतः सोमनाथ व्रत करती तो सहीटा आज उज्ज्वा हम तो से आम ये प्रिपेरेसन चली तले करुच्ची जा आमर डालमा आउ ये किंतु पिठा हम आमर पिठापी सब रेडी होची तो सेठी मु पानी बसई देछि आ एठी नड़िया को मुझे ये करने भाजी नेबी तो आज ब्लॉग टी आपण मैंने देखु आ एंजॉय करूँ भावुँ आपण मैंने एंजॉय करेंगे तो कौन करवा अधा आदि दुर्गा भेष हो फोटो उठे मुकुट ना त्रिशूल ना कि भी ना सेमती जस्ट गोटे मन में आसला कि ना आज दुर्गा पूजा जेहेतु मुझा गेटअप नेबी दुर्गा माँ दुर्गा माँ दुर्गा तो आम के पारानी माँ दुर्गा को माने माँ दुर्गा को आसन आम के नहीं पारानी किंतु भाविली कि आज टिके गेटअप टिके माँ दुर्गा टाइप रो नेबी तो जदि आपण मन को ब्लॉग टी भल लगी तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट कर देबे जदि आपण माने मो चैनल रे नुआ थिबे तो प्लीज सब्सक्राइब कर नेबे सब्सक्राइब करबा द्वारा आपण मन जो बेल बटन थिबो तो ताको प्रेस करिवे आ ऑल कर देबे तो आज रो गेटअप देखंतु आपण मन देखंतु हमरो रेडी हो जा माने तैयारी चलीची पिठा पई प्रस्तुत तो ये कौन करवा ना सुजीटा भी पकई दवा भगवान केते पानी भी जाइलु माँ ये आमर केते पानी आमर आज पवित्र दुर्गा पूजा रे मु दुर्गा साजी अधा दुर्गा माने आमर त्रिशूल बदल ये बाड़ीटा तो ये एमती करी
तो आज पवित्र दुर्गा पूजा आमर ये सब आइटम होती खेचड़ी होती शाग होती डाली होती खटा होती डालमा होती आउ कौन यहाँ काकुड़ी सालड तो आम ए तीन जा चलू खाइबू एते भात खाई हेनी बहुत जोर से भोक होलानी आम ए चलू खाइबू।